थोड़ी लोकेशन है ना, टाइट खींचिए। ठीक, बात हिलाइए तो, सीधा घुमाइए, सीधा करिए, सीधा करिए, मोड़िए। ठीक है बिल्कुल। कोई तकलीफ? हाँ, लेकिन डिसलोकेशन था तो बराबर आ गया है और बिल्कुल ठीक है। ठीक, ठीक, बंद कर। थोड़ी डिसलोकेशन है ना, टाइट खींचिए। ठीक, बात हिलाइए तो, सीधा घुमाइए, सीधा करिए, सीधा करिए, मोड़िए। ठीक है बिल्कुल। कोई तकलीफ? हाँ, लेकिन डिसलोकेशन था तो बराबर आ गया है और बिल्कुल ठीक है। ठीक, ठीक, बंद कर।